उर्दू टीचर के मज़् सामीन अस्सलाम असलकुम आज के वीडियो में हम बात करेंगे अदबी इस्तिला, अक्रोस्ती के हवाले से अक्रोस्ती यूनानी जबान के लफ्स एकरोस्ती से मखूज है इस सिन में नजुम के मिस्रों के पहले हरूफ को इस तरतीब और तहजीब से लाया जाता है कि वो अलाहिदा से कोई अलामत तलाजमा या तलमेह बन जाते हैं मशरक में इस सिंफ के लिए तो शीह का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है अदबी अतलाह की डिक्शनरी में अक्रोस्ती की तारीफ कुछ यूँ की गई है अक्रोस्ती का एक और यूनानी लफ्ज़ लिगोरिफ है जिसका मतलब लफ्जों की पहली या मामा है को इस तरह आगे पीछे या तब्दील करना कि उनसे कोई बामानी लफ्ज बन जाए या ऐसे अशार जिनसे एनग्रम्स या लफ्जी मामों का अंदाजा हो सके अक्रोस्ती एक चिस्तान है अगरचे लातीनी और इब्रानी में इसका इस्तेमाल ज्यादा है लेकिन उर्दू में भी इसको बरता जाता है अक्सर अखबार और रसाइल में जो मम में हल करने को दिए जाते हैं वो इसी उसूल और जावते को बुनियाद बनाते हैं हमारे यहाँ तो शी या मोशा एक सनत समझी जाती है लेकिन इसे एक सिंफ का दर्जा दिया जाना ज्यादा मुनासिब है एक मिसाल मुलाजा कीजिए दिल्ली मरहूम ए इल्म हुनर तुझको भी कुछ याद है वो एहदे अफरोजी अफगान नूर यजदानी था तेरी खाक में कोकब इकबाल था आलम पे तेरा जलवगर लुत्फ तेरा आम था यूनानो रूम में क्या हुआ क्यों हो गई महफिल तेरी जीरो जबर यूं शरीक नाला समानी हुआ इखलाक में मरसिया दिल्ली का है अपनी कहानी सर बसर नजम के हर शेर का पहला हर्फ मिलाने से लफ्ज दिल्ली बना है याद रखना ये बात मिसरों की नहीं हो रही बल्कि शेर की बात हो रही है इसलिए पहले शेर में दाल दूसरे शेर में लाम तीसरे शेर में लाम और चौथे शेर में या है जिनसे दिल्ली बन जाता है बुनियादी तौर पर अक्रोस्ती या तोशी एक मुफीद सिंफ है इससे की ये सूरतें निकलती हैं जबान पर ग्रफ मजबूत हो जाती है लिसानी इजहार के इम्कान वसी हो जाते हैं लफ्जों की हियत में यकसानियत का वाज अंदाज आता है मानवी तनावों का सलीका आता है उर्दू अदब में इब इन शाह ने मंजूर रब के नाम से अक्रोस्ती की नजुम में तबाह आजमायी की है जेल में खुर्शीद खावर की एक अक्रोस्ती या तोीह दी जा रही है के लिए लिखी गई इस नस्म में हर शेर के पहले हर्फ को मिलाया जाए तो नजर इकबाल बनता है मुलाहिजा कीजिए नए अंदाज से जहदु अमल का दर्स देने को हमारे दरमिया हक ने किया था दीदा भर पैदा जहानत हक परस्ती सिद्ध का एक कामिल फिरासत दूरबीनी इल्म सब कुछ उसको बख्शा था रईस फन इमाम हुरियत मर्द कलंदर भी शराफत और इसार का हासिल था वो तनहा अमीरी से थी नफ़रत और फकीरी से मोहब्बत थी रजाओ सब्र इस्तिकलाल का वो दरे यकता था कनात परसाई खुश मिजाजी भी सरिश्त उसकी गर्ज हर तरह से बेहतर नमूना था मुसलमान का बज़ाहिर रंद मशरब था बबातिन वायजो नासिह बज़ाहिर रहो था खुद बबातिन रहबर निकला इलाही दे हमें इकबाल के खाबों की ताबीरें ये नुकता हम समझ ली था खुदी से उसका क्या मंशा लगाए नखले आजादी रियाज़ जीस्त में ख़ावर बहाये हम खुदी व रूह आजादी का एक दरिया मोहतरम सामीन ये थी हमारी आज की वीडियो इस हवाले से कोई भी तजवीज़ हो बर करम कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा बहुत शुक्रिया अल्लाफिज